हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ राइमिंग वर्ड्स। राइमिंग वर्ड्स उस वर्ड्स को कहते हैं जिसकी एंडिंग साउंड होती है सेम। इसे आप अपने बच्चे को ज़रूर सिखाइए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज मैं वॉवेल आई की राइमिंग वर्ड्स बताने वाली हूँ, तो चलिए जानते हैं। ऐसे राइमिंग वर्ड्स जिसकी साउंड होती है आई टी को हम पढ़ते हैं इट। जैसे FIT फिट, HIT हिट, PIT पिट, SIT सिट, IT इट, KIT किट, BIT बिट। फिट, हिट, पिट, सिट, इट, किट, बिट। ऐसे राइमिंग वर्ड्स जिसकी साउंड होती है IN को हम पढ़ते हैं इन। जैसे RIN रिन, FIN फिन, WIN विन, BIN बिन, TIN टिन, SIN सिन, PIN पिन, ZIN जिन। रिन, फिन, विन, बिन, टिन, शिन, पिन, जिन। ऐसे राइमिंग वर्ड जिसकी साउंड होती है IP को हम पढ़ते हैं इफ। जैसे TIP टिप, SIP सिप, NIP निप, ZIP जिप, LIP लिप, DIP डिप। टिप, सिप, निप, जिप, लिप, डिप। ऐसे राइमिंग वर्ड जिसकी साउंड होती है ILL, इसको पढ़ते हैं हम इल। जैसे WILL विल, HILL हिल, MILL मिल, KILL किल, BILL बिल। विल, हिल, मिल, किल, बिल। ऐसे राइमिंग वर्ड्स जिसकी साउंड होती है ID को हम पढ़ते हैं इड। जैसे KID किड, LID लिड, BID बिड, DID डिड। RID रिड, SID सिड और VID विद। किड, लिड, विद, डिड, रिड, सिड, विद। ऐसे राइमिंग वर्ड जिसकी साउंड होती है IB, इसे हम पढ़ते हैं इब। जैसे NIB निब, BIB बिब, RIB रिब, DIB डिब, WIB बिब, SIB सिब। निब, बिब, रिब, डिब, विब, सिब। तो फ्रेंड्स, ये है वॉवेल आई के राइमिंग वर्ड्स। आई होप कि ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।